बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाम से उम्मीद करता हूँ तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, शुक्रिया। आज है जी जुमा का दिन। जुमा का दिन तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। भी सुबह का खाना आ गया है मेरा। खाने में है जी पराठा और साथ में दही। पराठा मेरा काफ़ी फेवरेट है, अम्मी जान जब भी बनाती हैं बहुत मैं शौक़ से खाता हूँ। मज़ेदार। 3 hours later. कुछ टाइम हो गया है 12:30 का। जुमा की नमाज़ के लिए तैयारी हो गई है। सिटी जाएंगे जुमा की नमाज़ अदा करने। वहाँ 1:45 पे जुमा की नमाज़ होती है। चलते हैं। भाई आपने नहीं जाना? भाई को हो गया नज़ला ज़ुकाम काफ़ी ज़्यादा। बुखार तो नहीं हुआ अभी? तो मेडिसिन खानी थी। आपका भाई को लेकर आया, तुम भी याद करवाना उसे। चलेंगे। मौसम की तब्दीली की वजह से भाई की तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई है, नज़ला ज़ुकाम वगैरह भी भूख फिर से लग गई है। सेब पड़े हुए हैं फ्रिज में, यही खा लेते हैं। बिल्कुल छोटे छोटे हैं। इस तरह के आजकल काफ़ी ज़्यादा सेब आए हुए हैं शहर में। ये पता नहीं कौन से इलाके से आते हैं। बिल्कुल छोटे छोटे हैं और काफ़ी मीठे होते हैं। न्यू नस्ल के ही हैं कोई। की मेडिसिन ले लिया। जब नज़ला ज़ुकाम और गला ख़राब हो जाए फिर बुखार होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। बुखार की टैबलेट्स भी हैं और बाकी नज़ला ज़ुकाम की भी। अभी लिया जी आइसक्रीम, ठंडी ठाक गर्मी में लाजवाब। अभी भाई साहब एक बड़ा मसला बन गया है। वापसी जा रहे थे घर नमाज अदा करके जुमा की। बाइक हमारा हो चुका है पंक्चर, पीछे वाला टायर। अभी बिल्कुल मैं आगे होकर बैठा हूँ ताकि टायर को मसला ना बने। रास्ते में एक मिल गए हैं फ्रेंड, बाइक पे जा रहे थे। उन्हें कहा है कि आतफ भाई को ले चलें साथ कार, और मैं अभी आस्ता आस्ता खुद भी ले जाऊंगा बाइक। सामने जा रहे हैं। टायर को भी मसला है, पहले पच लगा हुआ है ऊपर से। मेरे तो ख्याल से टायर ही ख़राब हो गया है। टायर भी न्यू डलवाने वाला है बाइक का, इस पर काफ़ी ख़र्चा होने वाला है। चैन का भी मसला है इसका, टायर का भी मसला है और दोनों टायरों को फ्रंट भी है, वो भी निकलवाने वाली है। मुझे मिला था एक ऑर्डर, तो वो डिज़ाइन करना था। अभी आया था नुमान के पास, वो कुछ हो गया काम, अभी फाइल हो रही है सेव। कुछ ही टाइम में ये हो जाएगा। नुमान ने लिया है जी न्यू कीबोर्ड, काफ़ी मज़े का है। ऊपर लाइट्स जल रही हैं मुख्तलिफ़ कलर्स की। ज़बरदस्त भाई, कलर्स काफ़ी मज़े के हैं और बटन अंदर से चल रहे हैं। काफ़ी मज़े का है कीबोर्ड। नुमान कितने का मिला है? तकरीबन 4500 का। अच्छा मिल गया। फैसलाबाद से लेकर आए थे? अबू जान ने आज अपना रखा हुआ है तो बाकू बाहर से पड़ा हुआ है भाई साहब। आज सारा दिन धूप पर पड़ा रहा है, अंदर पड़ा गीला हो जाता है, नमी इसमें आ जाती है, इसलिए बाहर रखना बहुत ज़रूरी होता है। अभी ओए काफ़ी इसकी अजीब सी स्मेल है। ये तो वैसे ही अजीब लग रहा है भाई। स्मेल चेक करें। नहीं आ रही। जो लोग हुक्का पीते हैं उनको तो तंबाकू बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन हम लोगों को तो बहुत अजीब सा लगता है। भाई जी अभी नहला रहे हैं भैंसों को। टाइम हो गया भैंसों को नहलाने का। सारा दिन गर्मी होती है और भैंसों का हो जाता है बुरा हाल। भाई इसके सर पे भी डालें पानी? जी डालते हैं। जैसे बंदा रोज़ नहाता है और फ्रेश हो जाता है, इसलिए जानवरों को भी फ्रेश करना बहुत ज़रूरी होता है। इनका ख्याल करना बहुत सवाब है। ये भैंस की नहलाई कर दी गई है। खुश हैं अब? चलें जी, मुकाबला लग गया आपका चारा खाने का। बड़ी भैंस जीत जाएगी। ये हमारी है माशाल्लाह बुरी भैंस। मुख्तलिफ़ कलर है इसका सब भैंसों में से, बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अगर आपको पसंद आए तो। क्रिकेट के एशिया कप के मैचेस जो कि अभी हो रहे हैं, पाकिस्तान और श्रीलंका जो है ये सिलेक्ट हो गई है फ़ाइनल मैच के लिए, जो कि 2 दिन बाद मैच होगा पाकिस्तान और श्रीलंका का। आज भी पाकिस्तान और श्रीलंका का मैच है, लेकिन ये फ़ाइनल नहीं है। ये सीरीज़ में जो फिक्स किए हुए हैं मैच, उनके मुताबिक आज भी मैच खेला जाएगा। गई हुई थी लाइट और अभी ये लाइट आ गई है। मैच हो गया स्टार्ट पाकिस्तान और श्रीलंका का। पाकिस्तान जी बैटिंग के लिए, पाकिस्तान की टीम आ गई हुई है। 63 रन हैं, 1 विकेट जा चुकी है और तकरीबन 9 ओवर हो चुके हैं। ज़बरदस्त भाई, गुड शॉट। अभी देखते हैं जी, लवली 6। ओए भाई साहब, कैच हो गया। इतनी ज़्यादा आवाम श्रीलंका की, अच्छी शॉट लगाई लेकिन कैच बाउंड्री के साथ से काट लिया।
लोड शेडिंग का बहुत ज़्यादा आजकल के दिनों में मसला बन गया हुआ है। 1 घंटा लाइट आती है और 1 घंटा चले जाती है। सारा दिन रात इसी तरह ही रहता है। रात को इतना ज़्यादा मुझे मच्छर ने काटा था भाई साहब, क्या बताऊँ आपको। मेरे तो ख्याल में पूरे पाकिस्तान में इसी तरह ही है लाइट की रूटीन। अभी लाइट आई है और मैच स्टार्ट है, 1 घंटे बाद फिर से लाइट चले जाएगी, फिर यही मसला है। हमारी पाकिस्तान की टीम की विकेटें काफ़ी ज़्यादा गिर चुकी हैं और काफ़ी अंडर प्रेशर हो गए हैं। ओए होए होए होए, यासफ साहब 0 पे आउट हो गए हैं। मैच देख रहे थे और लाइट चली गई है। पाकिस्तान ने 100 से ऊपर कुछ रन थे टारगेट दिया है और श्रीलंका वालों ने वो विन कर लिया है। कुछ बॉल्स बच गई हैं और विकेट भी। ये तो सीरीज़ का मैच था, अभी फाइनल मैच देखते हैं कि पाकिस्तान जीतेगा। उम्मीद तो बहुत है। लाइट जाने की वजह से अभी नींद भी नहीं आ रही। मच्छर बहुत ज़्यादा इस टाइम तंग करता है। खारिश ऊपर से पंखा भी बंद है, बिल्कुल हवा भी बंद। कंटेंट भी आजकल बहुत शॉर्ट चल रहा है। घर में ही होते हैं तो व्लॉग आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं और साथ में मैचेस शुरू हुए हैं क्रिकेट के, वो शेयर किए जा रहे हैं। ये कोशिश करेंगे कोई टूर वगैरह लगाएं और इंजॉय करें, आप लोगों को भी इंजॉय करवाएं। सोचते हैं इस बारे में कोई ना कोई इंजॉयमेंट होगी, इंजॉय करें आप भी। ये थी जी मेरी छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।